आज हम एक टायर चेंज करने जा रहे हैं। ये है सीएट जूम रेड X1 का, साइज है 150। ये हम लोग लिखे हैं खुद, थोड़ा डिज़ाइन अच्छा दिखने के लिए। 150 साइज का, थोड़ा सही चौड़ा है, जो स्टॉक टायर से चौड़ा है। देखते हैं इसको लगा के, उसके बाद इसका रिव्यू भी करेंगे। आप जुड़े रहिएगा हमारे साथ। अब ये टायर बर्नआउट के चक्कर में देखो क्या हुआ है। अब भी इसे गलती मत करना। कूलेंट है पूरा गया। सिस्टम तो मुझे नहीं पता था। बाबा, एक छोटा एक बड़ा रहता है इसमें। पीछे खतरा दिख रहा है भाई, डेंजर। वाला है। हाँ, दोनों आया अपने पास। वो नलकी का चेंज कर देते हैं ना, तो आपको बाद में तकलीफ नहीं देता। ये सब बहुत हाई स्पीड रनिंग, एकदम वाइड। जो आपको नलकी लगाने में खोलने में तकलीफ होगा, बाहर से नलकी नहीं लगा। बहुत ज़्यादा टाइट हो रहा है। गाड़ी बहुत सारा एक आदमी से नहीं होता। तुम इतना टायर पे करते हो, मशीन रखते ना, मशीन आएगा, मशीन मिल लेगा।
बहुत अच्छा फिटिंग आया है। चलो भाई ये पूरा इसका देखेंगे इसका लेकिन ये इसमें जो लीनिंग कर रहे हैं अभी, जो लीन करते हैं टर्निंग पे, वो मस्त है ये ग्रिप, उसके लिए मानना पड़ेगा, ये पूरा एक नंबर काम कर रहा है टर्निंग के लिए। तो इस हिसाब से इस टायर में जा सकते हो और 150 का हिसाब से सही है, दिख रहा है, वाइड दिख रहा है, देख सकते हो, अच्छा खासा चौड़ा है। और ये इस बाइक के रिलेटेड और या दूसरा बाइक के रिलेटेड और भी छोटा मोटा अपडेट लाते रहेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और घंटी दबा के रखिए।